अभी हाल ही में सलमान खान का एक वीडियो सामने आया जिसमें वो अपने घोड़े को किसी पौधे के पत्ते खिला रहे थे और खुद भी चबा रहे थे। अब वो पत्ते कौन से थे, क्या वो इंसानों के लिए खाने लायक थे या नहीं, या फिर सलमान ने बस एक्सपेरिमेंट करते हुए वो पत्ते चबा डाले, जिन्हें चबाने के बाद उन्होंने कहा ये तो सच में बढ़िया है। लेकिन सवाल ये है कि आखिर सलमान ऐसी अजीब चीजें खा कैसे लेते हैं और क्यों? दरअसल इसके पीछे एक बड़ी वजह है, एक ऐसी अंदरूनी वजह जो साइकोलॉजिकली कनेक्टेड है। आपको बता दें कि ऐसी अजीब चीजें खाना या चबाना इमोशनली इन्वॉल्व आदमी करता है। सलमान खान एक ऐसे शख्स हैं जो जिसके साथ भी इन्वॉल्व होते हैं अपने काम को इमोशनली इन्वेस्ट कर देते हैं। ह्यूमन साइकोलॉजी को करीब से स्टडी करने वाले भी बताते हैं कि जब भी एक आम आदमी चीजों में इमोशनली इन्वॉल्व होता है तो वो अजीब चीजें चबा रहा होता है। जैसे अधिकतर लोग जब कुछ सोच रहे होते हैं तो वो अपना नाखून चबा रहे होते हैं, तो वहीं कुछ लोग अपनी जिस्म के अलग अलग जगहों की स्किन को खुरच कर निकालते रहते हैं और कई बार उसे अपने मुंह में लेकर चबा भी रहे होते हैं। खैर, बात अगर सलमान की करें तो वो काफी इमोशनल आदमी हैं। अगर आपको याद हो कि उनका पुराना वीडियो जिसमें वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी जीन्स के धागे चबाते हुए स्पॉट हुए थे, वो उनकी काफी इमोशनल फिल्म ट्यूबलाइट का ट्रेलर लॉन्च था। ट्यूबलाइट फिल्म को लेकर खुद सलमान भी काफी इमोशनल थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस में एकदम खोए हुए थे और इसी दरमियान अपने आप में ही खोए सलमान ने अपनी जीन्स के धागे चबा डाले थे। और अगर बात करें घोड़े की घास चबाने की तो ये भी कम इमोशनल मसला नहीं है। ये बात तो आप सब जानते ही हैं कि सलमान जानवरों को लेकर कितने इमोशनल है। बजरंगी भाईजान के सेट पर बंदर को पानी पिलाते सलमान का वीडियो उस समय भी काफी वायरल हुआ था, और अब जब सलमान घोड़े को घास खिला रहे थे तो भी वो काफी इमोशनल थे। ऐसे में क्या फर्क पड़ता है अगर किसी ने उसी घास को चबा लिया तो उसका दोस्त घोड़ा चबा रहा हो। अरे ऐसे ही दोस्ती को तो कहते हैं दांत काटी दोस्ती, और दोस्ती के अंदाज क्या होते हैं ये तो सलमान से बेहतर भला कोई क्या ही बता सकता है। खैर, फार्म हाउस में घोड़े के साथ घास खाने का सलमान का ये वीडियो काफी वायरल हो चुका है। सलमान की ये मस्ती, ये दिलदारी, ये बेलौस अंदाज सबका दिल जीत रहा है। हमने आपको सलमान के घास खाने की इनसाइड स्टोरी बताई और उनके इस इमोशनल साइड को एनालाइज करने की कोशिश की, जिसके बारे में कम लोग ही जानते हैं। खैर, सलमान के इस अंदाज पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बॉलीवुड की लेटेस्ट न्यूज, गॉसिप, फिल्म रिव्यूज, सॉन्ग रिव्यूज के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल क्रेजी फॉर बॉलीवुड को। एंड यस, डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इन्फॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।